नमस्कार दर्शक बंधु प्रभास चैनल आपको स्वागत। आज पानीपाग सूचना विषय जाना पूर्व वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब कर दिंतु एवं पाखे बेल आइकन को ऑन कर दिंतु जहाँफल नुआ नुआ वीडियो नोटिफिकेशन आपंक पाखे पहुँची पार। तेज डेरी नक चलते चढ़ा आज खबर। एवं आंचलिक पाणीपाग केन्द्र पक्षर एक बड़ खबर सामना को आसी। उत्तर बंगोपसागर सक्रिय रही घूर्णिबलज आगामी 48 घंटा मध्य लघुचापर रूप नेब। यह प्रभाव अगस्ट 27 तारिख जाए राज्य विभिन्न स्थान में प्रबल अति प्रबल वर्षा होने चेतावनी जारी करिछि भुवनेश्वर स्थित आंचलिक पाणीपाग केन्द्र। आसंता 24 घंटा मध्य मयूरभंज, केन्दुझर, ढेंकानाल, अनुगुल, जाजपुर, जगतसिंहपुर, केन्द्रापड़ा और कटक जिला को प्रबल अति प्रबल वर्षा ऑरेंज वार्निंग जारी कराଯାଇଛି। सुंदरगढ़, झारसुगुड़ा, देवगढ़, संबलपुर, बरगढ़, सोनपुर, बौद्ध, बलांगीर, नुआपड़ा, कंधमाल, नवरंगपुर, कोरापुट, मालकानगिरी, नयागढ़, खोर्धा, पुरी, बालेश्वर और भद्रक जिला को प्रबल वर्षा येलो वार्निंग जारी कराଯାଇଛି। अगस्ट 25 रु 26 तारिख मध्य अति प्रबल वर्षा मयूरभंज और केन्दुझर जिला को ऑरेंज वार्निंग जारी कराଯାଇଛି तथा सुंदरगढ़, झारसुगुड़ा, अनुगुल, ढेंकानाल, जाजपुर, जगतसिंहपुर, भद्रक, बालेश्वर, केन्द्रापड़ा, कटक, कोरापुट और मालकानगिरी जिला को प्रबल वर्षा येलो वार्निंग जारी करिछि आंचलिक पाणीपाग केन्द्र। सेहीपरि जुलाई 26 रु 27 तारिख में प्रबल वर्षा केन्दुझर और मयूरभंज जिला को येलो वार्निंग जारी कराଯାଇଛି। तेबे एमटी लेटेस्ट खबर पाइबा आम चैनल सहित जड़ित रुहतु एवं चैनल नुआ वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब कर दिंतु।